हाय एवरीवन, आज हमारे पास आई थी इनोवा क्रिस्टा। इसके टायर साइज के अंदर हमने प्रोफाइल को थोड़ा सा अप किया है और बाकी इसके कंफर्ट कुशनिंग के बारे में भैया आपको बताएंगे। पहले जो कंपनी से इसमें लगे हुए थे टायर, वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं थे, एज दे वर लो प्रोफाइल। तो अब मैंने एक प्रोफाइल ऊपर लगवाया इसमें टायर, तो मैं भी राइड लेके आया एंड इट्स वेरी कंफर्टेबल। एंड मैं सेकंड टाइम शोरूम पे आ रहा हूँ। स्टाफ इतना जेन्युइनली इतना अच्छा है, आप कुछ कहते हो छोटी छोटी बातों पे ध्यान दिया जाता है। दिस इज प्राइस कैसे थे हमारे यहाँ? प्राइस बिल्कुल जेन्युइन है। आपका आप जो पर्टिकुलर प्राइस लेके आओगे, आप में उसमें बेस्ट चीज ऑफर करी जाएगी, ये नहीं ऊपर करी जाएगी। बिल्कुल परफेक्ट, आप सेटिस्फाई रहोगे एकदम। ऐसे ही अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ प्रोमा टायर इंडिया पर। थैंक यू। Skyfall is waiting.